गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं मेरे हस्बैंड का ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। सॉरी, पता नहीं गला कैसे ख़राब हो रहा है। और साथ में मैंने पाठ सा चला रखा है। बस हिचकी शुरू हो गई काम करते करते, तो सोचा चलो वीडियो बना ली जाती है। और पता नहीं कैसे मोस्टली टाइम ऐसे हो रहा है कि सुबह सुबह ही ये शुरू हो रही है। चम्मच बड़ा गरम एक हाथ से काम करना कितना मुश्किल हो रहा है। एक हाथ से काम हो रहा है और नहीं भी हो रहा है, बस लगे हुए हैं। चाय बन रही है एक तरफ, दाल गरम करी है एक तरफ, पराठे बन रहे हैं हल्के से। रिफाइंड ऑयल गरम ही करनी है और बस ब्रेकफास्ट करेंगे मेरे हस्बैंड। और ये हिचकी बंद नहीं हो रही है। चलिए, मेरा तो ब्रेकफास्ट भी रेडी हो गया है। देखते हैं इसको ताकि मेरे हस्बैंड खा ले। चाय डाल दें। पानी दें। रुक जाओ एक मिनट। क्या बोल रहे थे? ये लो खाना डाल दिया।
ओहो, मुझे कप धोना है, वो तो एक हाथ से नहीं धुलेगा। चलो देखते हैं ट्राई करके। देख लो, चला के आता है पानी तो चला दो, नहीं आता तो बंद हो जाएगी। और क्या, कोई नहीं, कुछ तो हो रही होगी तो बस तो छोड़ दो। मैंने कौन सा अभी आज कपड़े धोने हैं, रहन दो यार, रहन दो। थोड़ी बहुत भरी है तो देख लो, नहीं भरी है तो देख लो। मेरा भी पार्ट हो गया है फ्रेंड्स। और चाय वगैरह डाल दी मैंने फ्रेंड्स। मेरा पाठ भी हो गया खत्म। और अबे यार, दूध रखना है, कैसे रखूँ इसमें? जगह कहाँ है? जगह बनानी पड़ेगी। फाइनली जगह बन गई। क्या पानी नहीं लेना? रसना के लिए चाय भी तो दिए फिर साथ में। तो हम पी लेते, बच्चे उठते थे। आठ मिनट हो गए हिचकी करते करते, पर हिचकी ख़त्म नहीं हुई। अरे आज कितनी लंबी वीडियो बनेगी, क्या होगा? फ्रेंड्स, मैंने भी डाल ली है चाय पीने के लिए। और चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। आई थिंक हिचकी अब रुक गई है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो कैसी लगी मुझे बताइएगा ज़रूर। और अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फ्रेंड्स।